सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की हेलो गाइस, ये देखो, फिर इसका funny वीडियो comments का पढ़ेंगे, कमेंट let's go। देखना, क्या कमेंट करते लोग। जिसको लड़कियां भी पलट कर देखती हैं। देखना, खतरनाक कमेंट रहे थे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये वही है जो ब्लाउज पहन के वीडियो बनाती है। क्या कुछ तू भी तो जीबी लिखते रोड पर लोग। बैठती है ना? अबे साले। देखेगी ना, प्रचार इतना फैला रखा है 200 में। बात तो सही है। कुछ भी लिख देते। मैं अपने भाई की शादी में तुम्हारी से मुजरा करवाऊंगी। बड़े खतरनाक लोग।